बाबू बाबू उधर बोल लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों के लिए, ऐसे बोलो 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 उधर देखो जोर जोर से बोल लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। थोड़ा उधर रहिए बाबू, नहीं ऐसा ना हाथ मत करिए। बाबू हाथ फैला दो दो को, ले ऐसे नहीं ऐसे। ऐसे करना है, दिखा मेरे आधा रख इस हाथ में और इस हाथ में ऐसे, हाथ खोल के रखना है ऐसे, हाथ खोल के रख। उससे दूर रह, आजा अब खिलाओ आप। यही काटता है ना बड़ा वाला। इनके बच्चे कितने